जिसको भी ड्राई कफ है और जैसे खू करके खांसी आती है पर बलगम नहीं निकलता है और एट द बेस ऑफ द थ्रोट है ना थोड़ा सा म्यूकसी जैसा गोला जैसा लगता है कि कुछ स्वॉलो करते टाइम पे कुछ अटक रहा है, ऐसा फीलिंग आती है, तो उसके लिए एक दमदार इलाज मैं बोल रही हूँ, जिसमें आपको लेना है 1 ग्लास पानी, उसके अंदर आपको डालनी है लाइक 2 स्लाइसेस ऑफ जिंजर, 3 से 4 ब्लैक पेपरकॉर्न, 2 तुलसी लीव्स, एक छोटी सी लाइक से ½ इंच ऑफ मुलेठी का, जेठी मत भी उसको बोलते हैं, उसका टुकड़ा, एंड 1 चम्मच ऑफ गुड़, उसको बॉईल कीजिए एंड जस्ट बॉईल टिल द वाटर इज हाफ, उसको स्ट्रेन कीजिए एंड चाय के जैसे उसको सिप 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 पानी सिप सिप पीजिए और दिन में 2 से 3 बार कीजिए। बिफोर इवन यू स्टार्ट विथ योर एनी कमर्शियल सिरप्स, 1-2 दिन सिर्फ ये करके देखें एंड देन यू विल लेट मी नो।